आप भी कंटेंट क्रिएशन कर रहे हैं और आपको ये नहीं पता है कि फनी मीम्स और फनी साउंड्स कहाँ से लेना है, तो फिर आप वीडियो एडिटिंग कैसे करते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में आपको बता देती हूँ कि फनी साउंड्स एंड फनी मीम्स कहाँ से लेना है। वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, शेयर जरूर कर दीजिएगा, लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा। और अगर पहली बार मेरा वीडियो आप देख रहे हैं तो मेरे प्रोफाइल को फॉलो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस, एडिटिंग वीडियोस देती रहती हूँ, हर दिन मेरे प्रोफाइल पे आता है, तो मेरे साथ जुड़े रहिए। तो चलिए आज हम सीख लेते हैं फनी मीम्स एंड फनी वीडियोस हमें कहाँ से लेना है, और साथ साथ मैं ये भी बता दूंगी कि आपको उसको ऐड कैसे करना है अपनी वीडियो में, मतलब एडिटिंग भी बता दूंगी कि कहाँ से आपको एडिटिंग करना है। वरना आप बोलेंगे कि दीदी ने आधी अधूरी जानकारी दी कि लेना कहाँ से ये बता दिया, यूज कैसे करना है ये नहीं बताया। तो एक ही वीडियो में होगा तो वीडियो तो थोड़ा लंबा होगा ही, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा, वरना मैं नाराज हो जाऊंगी। तो चलिए हम चले जाते हैं सबसे पहले फनी साउंड्स के लिए। फनी साउंड्स के लिए क्रोम में जाएंगे। क्रोम में जाने के बाद फिर मैं यहाँ पे टाइप करूँगी माई इंस्टेंट्स, ठीक है। ये स्पेलिंग देख लीजिए, MYINSTANTS। बहुत लोग स्पेलिंग तक नहीं बताते हैं तो समझ में नहीं आता, मैं पूरा स्पेलिंग आपको बता रही हूँ। माई इंस्टेंट्स टाइप कीजिएगा और यहाँ पे आप सर्च कर लीजिए। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे बहुत तरह के साउंड है, ठीक है। यहाँ पे आप चले जाइए और आपको बहुत तरह के साउंड मिल जाएंगे ना डेस्कटॉप मोड पे। इसको मैं पहले ठीक कर देती हूँ, ठीक है। यहाँ देखिए, अब आप साउंड सुनते जाइए एक एक जो मैं आपको बता रही हूँ, और डाउनलोड कैसे करना है वो भी बता दूंगी। एक चीज आपने नोटिस किया कि ये जितने फेमस फनी साउंड है वो सारे यहाँ पे है, देखिए, देखा आपने। फिर देखिए, ठीक है। और देखिए, और मैं दिखा देती हूँ आपको। ये सारे साउंड्स जो हैं हम लोग अपने वीडियो में यूज करते हैं। अब चलिए आपको डाउनलोड करना सिखा देती हूँ। यहाँ आप गए, अब ये डाउनलोड कहाँ करना है, देखिए यहाँ पे डाउनलोड MP3, यहाँ पे आप जाएंगे, ये डाउनलोड हो गया। यहाँ पे ओपन बता रहा है, ये आपके फाइल में चला जाएगा और जब भी आप एडिटिंग कीजिएगा आपको वो दिख जाएगा। तो चलिए एडिटिंग भी मैं आपको बता दूंगी। तो आपने ये पहले फनी साउंड्स डाउनलोड कर लिया। अब आपको क्या करना है, फनी मीम्स डाउनलोड करना है। फनी मीम्स हम कहाँ से डाउनलोड करेंगे, हम चले जाएंगे अपने पिंटरेस्ट पे। पिंटरेस्ट पे जाएंगे और कैसे डाउनलोड करेंगे, यहाँ पे जाइए और आपको फनी मीम्स पे आ गए। अब जितने कॉमन है देखिए, ठीक है। अब डाउनलोड आपको कैसे करना है देख लीजिए, ठीक है। बहुत सारे हैं, आपको मैं क्या बताऊं, ये देखिए, ठीक है। ये जितने फनी मीम्स है आपको सब मिल जाएंगे। डाउनलोड कैसे करना है, ये 3 डॉट्स पे जाएंगे, यहाँ कॉपी लिंक कीजिए। कॉपी लिंक करने के बाद आपको बीच में हटा देना है, क्रोम में चले जाना है। क्रोम में जाके आपको क्या डाउनलोड करना है, आपको करना है पिंटरेस्ट वीडियो डाउनलोड। पिंटरेस्ट वीडियो डाउनलोड पे जाएंगे, यहाँ पे चाहिए और देखिए फिर से डेस्कटॉप मोड में चला जा रहा है, बार बार रुकिए, ऐसे आपको आएगा और यहाँ पे आप कॉपी पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट कर दिया आप, उसके बाद डाउनलोड पे जाइए। डाउनलोड पे आप जा रहे हैं, फिर देखिए यहाँ पे नीचे ना ये आएगा, फिर डाउनलोड द वीडियो, फिर एक बार क्लिक कर देंगे तो ये पूरा डाउनलोड हो गया। अब देखिए आपको वीडियो में ऐड कैसे करना है, ये पूरा 100% हो जाता है ना। फिर हम चलते हैं इन शॉर्ट में। आपका साउंड और वीडियो दोनों डाउनलोड हो गया। अब चले जाते हैं इन शॉर्ट में। इन शॉर्ट में जाकर हम कोई भी एक वीडियो ले लेते हैं, रुकिए मैं इसको कैंसिल कर देती हूँ। अब देखिए वीडियो में जाएंगे, न्यू में जाएंगे। अब जैसे मान लीजिए मेरा कोई एक वीडियो है, चलिए ये हम 14 सेकंड्स का वीडियो ले लेते हैं, ठीक है। ये हमने ले लिया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे मान लीजिए ठीक इस जगह पे मान लीजिए आपको फनी साउंड चाहिए, तो ऑडियो में जाइए। ऑडियो में जाने के बाद म्यूजिक में जाइए और हमने फनी साउंड अभी किया है डाउनलोड, ये वाला देखिए, ये कर दिया। इसको प्लस में दबाइए और ये डाउनलोड होगा। अगर आप चाहते थोड़ा छोटा, ज़्यादा देर तक नहीं करने का, इतना ही आएगा, देखिए ये इनको हम सीख लेते हैं, ये हो गया, ठीक है। आप टिक कर दीजिए। अब आपको फनी मीम्स भी जोड़ना है, उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ प्लस साइन, यहाँ पे PIP पे आएंगे। PIP पे आके देखिए हमने अभी क्या डाउनलोड किया था, ये वाला डाउनलोड किया था ये, तो यहाँ पे आप इसको जोड़ दीजिए, ठीक है। देखिए और बहुत ही सुंदर तरीके से बताऊंगी बस। जैसे मान लीजिए अब आप यहाँ पे चाहते हैं कि आपका वीडियो का साउंड कम रहे, तो यहाँ पे एक कट लगाइए। आपको कुछ नहीं करना, बहुत सिंपल, यहाँ कट लगाइए और ये वीडियो का वॉइस कर दीजिए कम। अब आपको सिर्फ ये फनी मीम्स का साउंड आएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको फनी साउंड्स एंड फनी मीम्स अपने वीडियो में एडिट करना है। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा। शेयरिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, शेयर करना बहुत ज़रूरी है ताकि इस वीडियो के थ्रू आप भी दूसरे लोगों तक पहुंचते हैं।